सबसे पहले आप ये आवाज सुने, ये जो बहुत ज्यादा लाउड आवाज आ रही है गाड़ी के साइलेंसर की, ये इस साइलेंसर की, ये होंडा सिटी गाड़ी है, ये इसकी जो मिडल वाला रेजोनेटर है ये गल गया है, बुरी तरह से गला है। उसके बाद गाड़ी नीचे से साइलेंसर कहीं से हिट हुआ है और ये बहुत ज्यादा बैड साउंड क्रिएट कर रहा है। हम इसको रिप्लेस कर रहे हैं। हमारे पास ओरिजिनल इसकी अपनी 10/10 कंडीशन की प्योर ढोलकी पड़ी है, जिसकी इनसाइड फिल्टर दिखाऊं, ये माशाल्लाह ब्रांड न्यू ढोलकी है। इसकी 1 ईयर की वारंटी है, जिससे गाड़ी का साउंड बिल्कुल बेहतरीन हो जाएगा। इस गाड़ी में बेसिकली 2 कैटलाइटिक कन्वर्टर आते हैं, एक फ्रंट पे कैट आता है, जो मैं अगर क्लियर करके आपको दिखाऊं, ये कैटलाइटिक कन्वर्टर है। इसके टॉप पे भी एक ऑक्सीजन सेंसर लगा होता है, एक बैक पे कैटलाइटिक आता है, ये बैक वाला कैटलाइटिक कन्वर्टर है। इसके बाद ये रेजोनेटर है, जिसको हम इंशाल्लाह